La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 La ilaha illallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Pyare bachcho, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ta'khalluduhu. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم علمني الكتاب والحساب اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت اللهم خذ بيدي. سو پیارے بچوں, آج ہم لوگوں کا میتھمیٹکس 10th کلاس چیپٹر نمبر 1 کا لیکچر پرابلمس پہ ہے. چیپٹر ہمارا ختم ہو چکا, تو جو جو پرابلمس ہیں آپ کے جو سالو نہیں ہوئے, ایکسرسائزز میں سے کچھ پرابلمس ہیں, ایگزامپلس بھی میں نے ساری آپ کو سالو کروائی ہیں, تو ایکسرسائز میں جو آپ کا کوشچن نہیں ہوتا آپ مجھے بتائیں, انشاءاللہ اس کے اوپر ڈسکشن کریں گے. بتائیں جی, سیکنڈ کوشچن ہمارا میرا بیٹا لکھوا دے گا. اسکوائرنگ بوتھ سائڈس کر لیں گے, ڈائریکٹ اسٹیپ کر دوں. ہاں, یہاں پہ آ جائے گا ایکس پلس 3, اور یہاں پہ آ جائے گا 3x مائنس 1 ہول کا اسکوائر. ٹھیک ہے, کینسل ہو گیا اسکوائر سے اسکوائر روٹ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, اب آپ اس کو فارمولے کو کھولیں, کیا آ جائے گا, a کا اسکوائر پلس مائنس 2ab. مینشن دا فارمولا. مائنس 2ab کیا آ جائے گا اب یہاں پہ, 9x کا اسکوائر پلس 1 مائنس 6x. ٹھیک ہے بچوں, اب بیٹا کیا کرنا, آپ نے ان ساروں کو اٹھا کے ادھر لے آؤ, یہاں پہ 0 آ جائے گا. تھوڑا میں نے اس کو ارینج کر دیا, اب وہاں سے ایکس آیا مائنس ہو گیا, 3 آیا مائنس ہو گیا. سو 9x اسکوائر مائنس 6 مائنس ایکس کتنا آ گیا, گڈ. سو یہ آپ کے پاس ایک کوالٹی کی اکویشن بن گئی, یہ آپ کی ریڈیکل اکویشن تھی اور یہ اس کی اکویویلنٹ نان ریڈیکل اکویشن ہے. پھر پلس لکھ دیا میں نے, ٹھیک ہے, پرابلم کسی میں. آگے چلیں, ہاں پہلے بچوں آگے چلیں. سو ناؤ لیٹ اس اسٹارٹ دا ورک فرام ہیئر. وی ول ہیو 9x اسکوائر مائنس 7x مائنس 2 از اکول ٹو 0. فیکٹرائزیشن ہو سکتی ہے اس کی, نہیں تو آپ کوڈریٹک فارمولا لگا لیں. ٹھیک ہے, اب کیا کامن آیا دونوں میں, ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہا. ٹھیک ہے بچوں, اب دس امپلائز دیٹ ایکس مائنس 1 از اکول ٹو 0 اور 9x پلس 2 از اکول ٹو 0.
x is equal to 1 or x is equal to minus 2 by 9. लिख सकता हूँ, स्टेप बता देता हूँ कि 9x इधर ही रहेगा, 2 इधर जाके माइनस हो जाएगा, अब 9 जाके डिवाइड करेगा तो ये चीज़ आ जाएगी, ठीक है जी। अब आपने चेक करना है, चेक। सो क्या था जी, कुछ किस में स्टार में क्या देते हैं, ठीक है। सो स्टार क्या थी, x प्लस 3 इज इक्वल टू 3x माइनस 1 प्लस 1, माइनस 1 आ गया बिकॉज दिस इज स्टार इक्वेशन। फ्रॉम नो वी विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यू, वैल्यू इज 1, सो 1 प्लस 3 इज 4, स्क्वायर रूट 3 माइनस 1, ठीक है, दिस इज 2, दिस इज 2। सो यहाँ से क्या साबित हुआ, आपकी इक्वेशन सेटिस्फाई होगी ना, रेडिकल इक्वेशन दोनों साइड बराबर आ गई हैं, तो दिस इंप्लाइज दैट x इक्वल्स टू 1, ये इज सन ऑफ पुट x इक्वल्स टू माइनस 2 बाई 9 इन स्टार। सो बिकॉज स्टार इज स्क्वायर रूट ऑफ x प्लस 3 इक्वल्स टू 3x माइनस 1। अब अच्छा क्या करेंगे, x की जगह पे माइनस 2 बाय 9 प्लस 3, सुनो एलसीएम 9 आ गया, ऊपर तो माइनस 2 ही रहेगा, प्लस 9 3 था, एलसीएम 9 आ गया, 3 2 था 6, माइनस 6 आ गया, माइनस 9 ही आएगा ना, सो ये कितना हो गया माइनस, ये कितना हो जाएगा मानते हो, मानते हो क्या ये बराबर है, विच इज नॉट ट्रू। सो दिस इंप्लाइज दैट एक्स इक्वल्स माइनस 2 बाय 9 इज एक्सट्रेनियस। So the solution set is clear, no problem, everything is good। आगे जी बताएं जी problem is। Third हो गया, fourth, जी fourth, third में क्या करेंगे, minus 3 को उठा के इधर ले जाएंगे, ये शक्ल बनेगी 4x प्लस 3 इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ 13x प्लस 14, यही है, चेक करें, ये फॉर्म बनेगी, अब स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, बाकी सब कुछ ओके, ठीक है, आगे चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या, स्क्वायर रूट ऑफ 3x प्लस 100 माइनस एक्स को उठा के उधर ले जाए, प्लस एक्स हो जाएगा, तो एक्स प्लस 4, ठीक है, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स अगेन, वही स्टेप्स हैं, ठीक है, रेडिकल वाली जो एक्सप्रेशन है उसे एक साइड पे कर ले, बाकियों को एक साइड पे कर ले और स्क्वायर ले ले, भाई ये समझ आ रहा है। पांचवा सवाल, कितनी दफा स्क्वायर लेंगे, दो दफा, हो गया। छठा सवाल, कितनी दफा स्क्वायर लेंगे, सातवां सवाल, कितनी दफा स्क्वायर लेंगे, दो दफा। आठवां सवाल, कितनी दफा स्क्वायर लेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, ओके। सो क्या आ जाएगा, प्रॉब्लम दिस, सुनो अप्लाई द फार्मूला, माइनस है ना बीच में, सो माइनस वाला फार्मूला लगेगा, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू
and mention the formula. Okay? So what will happen now? Problem? मैंने multiply भी कर दिया simplification. And अब हम simplification करेंगे. बच्चा brackets को sign से खोलना. बेटा ये मैंने cancel किए हैं square roots squares. Simplify किया cancel तो नहीं होते एक simple एक number है तो. अब यहाँ मैंने क्या किया कि एक bracket थी देखो मैंने यहाँ पे एक rule लगाया मैंने. कि अगर आपके पास square root of a हो multiply और square root of b से तो हम इनको एक में इकट्ठा कर सकते हैं मैंने यहाँ पे ये किया ये भी एक टर्म थी ये भी एक टर्म थी तो मैंने इन दोनों को इकट्ठा कर दिया ठीक है ये प्रॉपर्टी मैंने यूज़ की है रेडिकल्स की जो कि आप नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके हैं प्रॉब्लम किसी बच्चे को है तो पूछे मेरे से क्लियर हो गया प्रॉब्लम नहीं है आगे चलूँ सो लेट अस स्टार्ट अच्छा जी अब क्या करें मल्टीप्लाई करेंगे इनको ऐसा ही है ना ये नहीं सो फोर ए मल्टीप्लाई विद ए माइनस एक्स प्लस एक्स मल्टीप्लाई विद ए माइनस एक्स एंड बाहर की ब्रैकेट क्लोज इज इक्वल टू ए सब अच्छी तरह यहाँ देखें ये फोर ए प्लस है ए भी प्लस है तो फाइव ए आ जाएगा नहीं आ जाएगा आ जाएगा ये माइनस एक्स है ये क्या है कैंसिल हो गया मानते हो ये प्लस फाइव है उधर जाके क्या हो जाएगा बोलो चलो मैं यहाँ लिखता हूँ माइनस टू टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ अब फोर ए अंदर जाएगा ब्रैकेट के तो क्या बन जाएगा फोर ए का स्क्वायर देखें जरा है ना फोर ए स्क्वायर माइनस फोर ए एक्स फिर बीच में क्या था प्लस क्या आ जाएगा ए एक्स माइनस एक्स का स्क्वायर ठीक है बोलते नहीं इक्वल टू ए अब मैं इस ए को इधर ले आऊंगा और इस टू टाइम्स दिस रेडिकल को दूसरी साइड पे या पहले इसको मजीद सिंप्लीफाई कर दूं चलो उस ए को इधर ले आए माइनस ए आ जाएगा माइनस टू टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ ब्रैकेट्स ओपन फोर ए स्क्वायर माइनस फोर ए एक्स प्लस ए एक्स माइनस एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू ज़ीरो तो दिस इज फोर ए माइनस टू टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ देखें अब ये भी ए एक्स ये भी ए एक्स सुन रहे हो तो मैं यहाँ पे कितना डाल दूँगा फोर ए स्क्वायर माइनस थ्री थ्री दोनों के साइन डिफरेंट है ना थ्री ए एक्स माइनस एक्स स्क्वायर इक्वल अब मैं सारे को उठा के दूसरी साइड पे ले जाऊंगा तो क्या आ जाएगा रेडिकल सारा है दूसरी साइड पे ना टू टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ फोर ए स्क्वायर माइनस थ्री एक्स माइनस एक्स स्क्वायर नो स्क्वायरिंग बोथ साइड्स दोनों साइडों का स्क्वायर एक काम और कर सकते दोनों साइडों को टू से डिवाइड कर दूँ काट देगा ना या नहीं लेकिन मैं अगर आप कहते तो मैं ये स्टेप भी कर देता हूँ चलें यहाँ टू डाल दिया फोर ए का स्क्वायर टू टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ फोर ए स्क्वायर माइनस थ्री एक्स माइनस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर अब ये स्क्वायर दो टर्म्स हैं ये टू इससे मल्टीप्लाई हो रहा है तो स्क्वायर इस पर भी अप्लाई होगा और इस पर भी अप्लाई होगा याद है एक प्रॉपर्टी मैं आपको मेंशन करता चलूँ दो नंबर्स की पावर अगर एन आ जाए तो एन बी पे भी अप्लाई होगा और एन ए पे भी अप्लाई होगा ठीक है भाई सो क्या आ जाएगा फोर का स्क्वायर कितना होता है और ए का स्क्वायर कितना होता है ए का स्क्वायर ही आ जाएगा यहाँ फोर आ जाएगा ब्रैकेट के अंदर ये सारी चीज़ फोर ए स्क्वायर
माइनस 3ax माइनस x स्क्वायर एंड ब्रैकेट क्लोज्ड, ब्रैकेट लगा के क्योंकि ये सबसे मल्टीप्लाई होगा अंदर, ठीक है सुन रहे हो? अच्छा अब ये 4 अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो 16 ए स्क्वायर इज इक्वल टू 16 ए स्क्वायर माइनस 12 ए एक्स माइनस 4x स्क्वायर। इस 16 ए स्क्वायर को भी इधर ले आओ, क्या हो गया ये इससे? सो नाउ यू विल हैव, मैं सारा को उठा के दूसरी टाइप पे ला रहा हूँ, 4x स्क्वायर पॉजिटिव हुआ प्लस 12ax इज इक्वल टू 0। अब इन दोनों से क्या कॉमन आता है जी? 4 और साथ ही x आता, नहीं आता? इस तरह का सवाल आपने 1.1 में किया था, याद है? मैंने कहा था x कॉमन ले लेना वरना एक सोल्यूशन ज़ाया हो जाएगा, x 0 आएगा यहाँ पे, याद है ना? इसमें आपके कांस्टेंट टर्म खत्म हो चुकी है, कांस्टेंट टर्म ना हो तो फिर ऐसे करते हैं, फिर फैक्टराइजेशन ही लगती। सो 4x आ गया, x 4 पर डिवाइड करें क्या आएगा? 3, 7 आ गया, a x बार चला गया। दिस इंप्लाइज दैट 4x 0 होगा, हाँ, या x प्लस 3 ये क्या होगा? 0 होगा। अब 4 तो 0 हो नहीं सकता, x ही 0 होगा, यहाँ से x कितना आ जाएगा? माइनस 3 a। मसला किसी को सॉल्यूशंस आपके आ गए, अब आपने चेक करना है डायरेक्ट आपका प्रॉब्लम क्या, आप चेक किए बगैर सॉल्यूशन डाल देते, चेक करना पड़ेगा। सो हमारी इक्वेशन ये है, इक्वेशन नंबर 1। सो पुट x इज इक्वल टू 0 इन इक्वेशन नंबर 1। लिखवाए 1 तरह क्या है? हाँ साहब क्या 1? फोर ए प्लस एक्स माइनस स्क्वायर रूट ऑफ, ये 0 हो गया, ये भी 0 हो गया। बोलो भाई हुआ या नहीं हुआ? हो गया। अब जरा गौर से देखना, स्क्वायर रूट ऑफ मैंने पुट कर दिया बिकॉज दिस इज 1, तो यहाँ 4 ए आ जाएगा माइनस उसके रूट ऑफ ए आ जाएगा, दिस इज इक्वल टू उसके रूट ऑफ। अब यहाँ बैठे सोचते रहो कि अब क्या करूँ। भाई देखो मैं इस स्क्वायर रूट को अलग अलग कर सकता हूँ, ये 4 का स्क्वायर रूट मल्टीप्लस स्क्वायर रूट ऑफ ए माइनस स्क्वायर रूट ऑफ ए, प्रॉब्लम तो नहीं है किसी को, इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ ए, क्योंकि मुझे पता है कि अगर मेरे पास एक स्क्वायर में दो चीज़ों का प्रोडक्ट है तो मैं उनको अलग अलग कर सकता हूँ, ऐसे ही है ना? अब 4 किसका स्क्वायर रूट है? 2 का। ऐसा ही है भाई, बोलो, बोलते नहीं है। देखिए एक तो ये है, ये इसका कोफिशिएंट है, यहाँ पे स्क्वायर रूट ऑफ ए कितनी दफ़ा ऐड हो रहा है? 2 दफ़ा, और ये कितनी दफ़ा इधर सब्ट्रैक्ट हो रहा है? तो सीधा सीधा आंसर स्क्वायर रूट ऑफ ए आ जाएगा, या आप इन दोनों से स्क्वायर रूट ऑफ ए ले लें कॉमन, ठीक है? अंदर क्या बचा? 2 माइनस 1, ऐसा ही है ना? 2 माइनस 1 कितना होता है? 1 होता है। 1 को स्क्वायर रूट ऑफ ए से मल्टीप्लाई करें, आंसर क्या आएगा? स्क्वायर रूट ऑफ ए ही आएगा। तो बेटा जी दिस इंप्लाइज दैट, दोनों साइडें बराबर आ गई हैं, दिस इंप्लाइज x इज इक्वल टू 0 इज रूट ऑफ 1। दूसरा चेक करते हैं, माइनस 3 है, पेशन होना चाहिए इस सवाल को करने के लिए, बेसब्रा बनता ना, आप बेसब्रे कहाँ, जैसे सोल्यूशन इसको चेक भी करना, चेक पर करने पे आप साइकोलॉजिकली ना इल हो जाते हो, इमोशनली इल हो जाते हो,
प्रॉब्लम चेक भी करें, ये आपके सवाल का हिस्सा है। रेडिकल इक्वेशंस को चेक लाजमी किया जाएगा, उनके सॉल्यूशंस को चेक किया जाएगा। इन वन लिखवाएं जी, 4a प्लस एक्स इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ a एंड दिस इज 1, तो क्या आ जाएगा 4a प्लस माइनस 3a, a माइनस माइनस 3a ठीक है जी, ओपन द ब्रैकेट्स 4a स्क्वायर रूट ऑफ ठीक है बच्चों, सो 4a में से 3a के आंसर स्क्वायर रूट ऑफ a आ गया, माइनस स्क्वायर रूट ऑफ 4a दोबारा आ गया, ठीक है जी, वही करूंगा इसका आंसर क्या आ जाएगा 2 टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ a स्क्वायर रूट ऑफ a, साइन बढ़ेगा आएगा स्क्वायर रूट ऑफ a, आप कॉमन ले लें अंदर बचेगा 1 माइनस 2 तो आंसर माइनस 1 आएगा, माइनस 1 से आप जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे स्क्वायर रूट ऑफ a को तो क्या आ जाएगा माइनस बार स्क्वायर रूट ऑफ a इज इक्वल टू, विच इज नॉट पॉसिबल, नेगेटिव और पॉजिटिव तो बराबर नहीं ना हो सकते भाई, विच इज नॉट ट्रू, ये बात दुरुस्त नहीं है, तो दिस इंप्लाइज दैट x इज इक्वल टू माइनस 3a इज नॉट रूट ऑफ 1। प्रॉब्लम क्लियर है आपको सबको, सो सॉल्यूशन सेट इज, अब आप चेक कर ले सॉल्यूशन सेट क्या, जीरो वाला ना जिसमें सेटिस्फाई हुआ था, नवा सवाल हो जाएगा, x प्लस एक्स की जगह पे क्या कर दोगे भाई, सब्स्टिट्यूट कर दोगे, हाँ भाई दसवां सवाल x स्क्वायर प्लस 3x की जगह पे क्या भाई सब्स्टिट्यूट कर दोगे, लास्ट सवाल x स्क्वायर प्लस 3x की जगह पे क्या भाई सब्स्टिट्यूट कर दोगे, इन दोनों में सिर्फ प्रॉब्लम कॉन्स्टेंट्स का, 8 है 2 है, यहाँ पे 4 है 9 है, यहाँ पे 5 है, वहाँ पे 3, बाकी दोनों में देखो सेम चीज़ नहीं है, सब्स्टिट्यूशन तो सेम एक्सप्रेशन पे होगा, 1.3 पे चलते हैं। मेरे ख्याल में मेरा दिल कहता है मैंने पहला सवाल आपको प्रैक्टिस करवाया, दूसरा करवाया, तीसरा करवाया, चौथा आपकी कॉपी पे मौजूद है, पांचवा मौजूद है, छठा मौजूद है, सातवां मौजूद है, आठवां मौजूद है, नौवां मौजूद है, मौजूद है ना, माने मैंने कहा था अगर ये वाई है तो ये 1/y है, फिर सबको वाई से मल्टीप्लाई करें। दसवां सवाल हो गया, रेसिप्रोकल इक्वेशन है, एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे, याद है, फिर सब्स्टिट्यूशन स्टेप आ जाएगा। इलेवंथ क्वेश्चन, ये भी क्या है, रेसिप्रोकल इक्वेशन है। ट्वेल्थ क्वेश्चन एक्सपोनेंशियल इक्वेशन है, करवाया था ना, 13 भी करवाया था, 14 भी करवाया था मैंने, 15 और 16 हिंट्स दिए थे मैंने, याद है, मैंने कहा था फर्स्ट और थर्ड, सेकंड और लास्ट, और पर टू का मसला मैंने लास्ट क्वेश्चन भी करा दिया था, मुझे याद है, 1.1 पे का मसला देख लो, है कोई, इसी के साथ आज हमारा लेक्चर क्लोज, फर्स्ट चैप्टर क्लोज, नाउ इट इज योर टर्न टू शो दैट यू नो ईच एंड एवरीथिंग इन द फर्स्ट चैप्टर, सो टेस्ट तक के लिए अल्लाह, पाकिस्तान जिंदाबाद।